यवतम जिले के विभिन्न हिस्सों में पिछले रात से मध्यम स्वरूप की बारिश जारी है, जिससे पूरे क्षेत्र में मौसम सुहावना हो गया है। बारिश के चलते वातावरण में ठंडक और ताजगी बढ़ गई है, जिससे नागरिकों को भीषण गर्मी से बड़ी राहत मिली है। फिलहाल जिले में हो रही मध्यम बारिश के कारण जनजीवन सामान्य रूप से चल रहा है और कहीं भी किसी बड़े व्यवधान की सूचना नहीं है। सड़कों पर हल्की फुहारों के बीच लोगों की आवाजाही सुचारू बनी हुई है। इस बारिश को खरीफ फसलों के लिए अत्यंत लाभदायक माना जा रहा है। कृषि विशेषज्ञों के अनुसार समय पर हुई यह वर्षा फसलों की वृद्धि में सहायक साबित होगी। इससे किसानों के चेहरे पर भी संतोष और खुशी देखी जा रही है। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले कुछ दिनों में जिले में रुक रुक कर बारिश और फुहारे जारी रहने की संभावना है। इससे वातावरण में और गिरावट आने की उम्मीद है तथा मौसम और अधिक सुहाना बना रहेगा।